ये देखें मेरी बेटी की हालत कितनी ज़्यादा ख़राब हो गई है। हम गाड़ी का वेट कर रहे हैं, बंदोबस्त कर रहे हैं और इसको फ़र्स्ट एड दे रहे हैं। इसकी पहले भी ऐसी हालत हुई थी। पहले तो मौत के मुंह से वापस आई है। मैंने शेयर किया था आपके साथ। तो ये बस अब दुआ करें। ये हमने डॉक्टर के लिए वीडियो बना रहे हैं कि डॉक्टर साहब देखेंगे इसकी कैसी होती है हालत ख़राब, इनिशियल कंडीशन इसकी कैसी है वो देखेंगे। तो बस दुआ करें। पहले भी इसकी बहुत हालत ख़राब हुई थी, मैंने बताया था आप सबको। तो बस अल्लाह सेहत दे। बीबी बहुत सांस तंग हो रहा है।